30 डेज 30 ड्रग सीरीज डे 8 कफ सिरप। खांसी होते ही लोग डायरेक्टली कफ सिरप लेते हैं और लेने के बाद बोलते हैं इससे लेकर मुझे इतनी नींद क्यों आ रही है। हर कफ सिरप सेम नहीं होता। कुछ कफ सिरप्स होते हैं ड्राई कफ के लिए और कुछ सिरप्स होते हैं म्यूकस वाली कफ के लिए। कई कफ सिरप्स में होते हैं एंटीहिस्टामिन्स या कफ सप्रेसेंट्स जो ड्रॉजीनेस या स्लीपी फील करवा सकते हैं। इसलिए कफ सिरप लेकर ड्राइविंग या फोकस वाले काम केयरफुली करो और बिना समझे रैंडम सिरप लेना अवॉइड करो, क्योंकि कभी कभी गलत सिरप से कफ बहुत ज़्यादा वर्सन हो सकता है। फॉलो करो डे 9 के लिए और कमेंट में बताओ कि आपको भी कफ सिरप लेने के बाद ड्रॉजीनेस फील होता है।